आज की रेसिपी में हम बनाएंगे स्वीट कॉर्न टिक्की। सबसे पहले स्वीट कॉर्न ले और उसके दाने निकाल ले। अब एक कढ़ाई में पानी ले, फिर इसमें नमक और स्वीट कॉर्न डालकर उबाल ले। अब एक बाउल में उबले हुए आलू डालकर मैश कर ले। फिर इसमें प्याज, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, उबले हुए स्वीट कॉर्न, लेमन जूस और धनिया पत्ता डालें। इसके बाद नमक, मिर्ची, जीरा पाउडर और चाट मसाला डालें। फिर इसमें 4 चम्मच कॉर्नफ्लावर डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। अब आलू के मसाले के बीच में चीज रखें और उसे टिक्की का शेप दे दें। इसके बाद गरम तेल में दोनों साइड से सेलो फ्राई कर ले। फ्राई होने के बाद इसे निकाल ले। बस तैयार है हमारा चीज स्वीट कॉर्न टिक्की।